नमस्कार अभ्यर्थियों, कॉम्पिटिटिव असेंबली राजकोट में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। एम्स सीआरई 2025 का ग्रुप कोड 3 के लिए कई बच्चों की क्वेरी है, सर टाइपिंग टेस्ट में पास होना जरूरी है? अगर आप एम्स में अप्लाई किए हुए हो, एम्स में एलडीसी यूडीसी के लिए अप्लाई किए हुए हो, तो आपको एम्स में जाने के लिए टाइपिंग टेस्ट पास करना जरूरी है। अगर आप इसिक में जाना चाहते हो तो आपको टाइपिंग टेस्ट पास करना जरूरी नहीं है, क्योंकि इसिक में टाइपिंग टेस्ट मैंडेटरी नहीं है। आपने जो स्किल टेस्ट दिया है जिसमें एसे और लेटर लिखे, वो दोनों में कंपलसरी था, लेकिन टाइपिंग टेस्ट है वो सिर्फ एम्स के लिए ही मैंडेटरी है। धन्यवाद।